बना देंगे नोटों के अगर मेहनत को पैसों से तोलोगे। रुकेगी कलम नहीं जब तक जिंदा, मैं मरूंगी तब तक नहीं कला है जिंदा। मुझे लगता है जानती सब हूँ मैं, हार या जीत की होती नहीं चिंता। मैं सुनती हूँ लोगों को ज्यादा नहीं पर मैं जानती सबके हूँ दिल का। मेरे होते पड़ोसी अमीर जो पैसा या बातें बनाने से मिलता, लो आदत डाल मैं रुकू ये होगा नहीं सोचा नहीं किसी ने, करूंगी सब पैसों से लाखों का भरूंगी पेट में, मुझे नहीं कमाना भरने को घर। पहले भी बोला है मकसद नहीं है मेरा कमाना पैसा या कमाना फेम, फर्क है मुझे बदलनी है दुनिया और तुम्हें बदलने हैं घर। करने से बातें हो जाती हैं ताजा वो यादें की कैसे कर